हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो आज अपन बात करेंगे कार्डियक साइकिल के बारे में। तो एक कार्डियक साइकिल बराबर होगा एक हार्ट बीट या फिर हार्ट रेट के, ठीक है। और प्रत्येक कार्डियक साइकिल को पूरा करने में 0.8 सेकंड का समय लगेगा, ठीक है। और जो नॉर्मल हार्ट बीट होती है वो कि 70 से 75 या फिर एवरेज 72 पर मिनट हो जाएगी इसमें। तो स्ट्रोक वॉल्यूम हमारे पास वो होगा 70 ml और कार्डियक आउटपुट होगा 5000 ml या फिर 5 लीटर, ठीक है। अब कार्डियक आउटपुट निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, वो होता है स्ट्रोक वॉल्यूम इंटू हार्ट रेट। अब स्ट्रोक वॉल्यूम हमारे पास कितना है? 70 ml, ठीक है। और हार्ट रेट कितनी है? 72। तो 70 इंटू 72 बराबर 5000 ml, ठीक है। तो 5000 ml या फिर 5 लीटर क्या आ गया? कार्डियक साइकिल आ गया, ठीक है। और फिर हम देखते हैं कि ये जो नॉर्मल हार्ट बीट होती है उसके दौरान हमारे हार्ट में 2 साउंड निकलेंगे। कितने साउंड? 2 साउंड निकलेंगे। पहला साउंड कौन सा होगा? लब। और सेकंड साउंड कौन सा होगा? डब। तो लब और डब दोनों साउंड आपस में मिल करके एक कंप्लीट कार्डियक साइकिल बना ले, ठीक है।